तो आज आप लोगों के कानों का टेस्ट करते हैं और आप लोग मुझे ये बताएंगे किस फ्रीक्वेंसी का साउंड आप लोगों को सुनाई पड़ता है, देखना। और कमेंट करके आप लोगों को बताना भी है मुझे कि कौन सा साउंड आपको सुनाई पड़ रहा है अच्छे तरीके से, किस फ्रीक्वेंसी तक का। ठीक है, कमेंट करके बताना। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर